अठारह भाई का काम और देख लो क्या करा करें। आईसीयू में आ रहे हैं सियाम मशीन, जो वेंटिलेटर है मैकेट का, लाग रहे हैं भाई इसका माठा मारन। बाकी ठीक हो गया, एक तो लेट बनाई वीडियो मैंने। बढ़िया टाइडल वॉल्यूम आ रही है, जितनी देर आती ±40 रहा कर सही है। 40 दे रखा है ऑक्सीजन, 41-44 आ रहा है, सही है। पीप कितनी अपनी 7.6, 3.5 और 10.0 के बीच में होनी चाहिए। 7.6 प्रॉपर आ रही है। इसने इग्नोर करिए, जो तो स्पीकर का है अलार्म, स्पीकर वगैरह ख़राब है इसका, कोई दिक्कत नहीं है। और बाकी पैरामीटर वगैरह अपने सारे सेट ओके परफेक्ट बिल्कुल। तू करा कान्ना में रेड कर दिया। तो हमने मोड दिखाऊँ इसके, ये इतने मोड होगा भाई इसमें, तो ये मोड है।